हेलो एवरीवन, वेलकम टू नियासा यूट्यूब चैनल। तो आज मेरे पास यहाँ पर है iPad Pro 11 इंच 2020 का वेरिएंट और उसका मैजिक कीबोर्ड। इस वीडियो में हम दोनों भी चीज़ों को अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि बॉक्स कंटेंट क्या क्या अवेलेबल है। हालांकि सेटअप करने के लिए मैंने दोनों को पहले से ही ओपन कर दिया था, तो एक्चुअल पैकेजिंग अवेलेबल नहीं है, पर इन बॉक्स कंटेंट्स एज इट इज़ अवेलेबल है। तो सबसे पहले देखते हैं iPad के बारे में, कीबोर्ड को हम बाद में देखते हैं। तो ये है 11 इंच iPad Pro 2020 का वेरिएंट, जिसमें आते हैं टोटल 4 स्टोरेज वेरिएंट्स, 128GB, 256GB, 512GB और 1TB। और आते हैं दो फिनिशेस, सिल्वर एंड स्पेस ग्रे, जिसमें से आज यहाँ पर मेरे पास है 128GB वाईफाई मॉडल इन सिल्वर कलर, जिसका बॉक्स कुछ इस तरह का दिखता है और इसका प्राइस है 71,900 इंडियन रुपीज। तो चलिए जल्दी से इसे अनबॉक्स करते हैं। और सबसे पहले ये रहा हमारा लेटेस्ट 2020 का 11 इंच iPad Pro। इसे साइड पर रखते हैं और ये रहे कुछ डॉक्यूमेंटेशंस, इसको भी साइड पर रखते हैं। उसके बाद अवेलेबल है टाइप सी 1 मीटर का चार्जिंग केबल दोनों की तरफ टाइप सी कनेक्टर के साथ, और है 18 वॉट USB-C कनेक्टर वाला पावर एडेप्टर। ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। ये सारी चीज़ों को साइड पर रखते हैं और बात करते हैं iPad के बारे में। ये रहा हमारा सिल्वर कलर का 11 इंच iPad। इसे हम फटाफट से ओपन कर लेते हैं। ये है हमारा ब्यूटीफुल, हैंडी और पावरफुल iPad। सबसे पहले इसको स्टार्ट कर लेते हैं, तब तक बात करते हैं इसके डिजाइन के बारे में। तो इसके राइट साइड में है वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन। ये है मैग्नेटिक कनेक्टर, जो कि यूज होगा एप्पल पेंसिल को चार्ज करने में और कनेक्ट करने में। और अगर आपने सेलुलर iPad परचेस किया होगा तो यहाँ पर आपको सिम कार्ड का स्लॉट मिलेगा, सिम ट्रे का स्लॉट मिलेगा, जहां पर आप नैनो सिम यूज कर सकते हो और साथ ही साथ में आप ई सिम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में है माइक्रोफोन्स, ऊपर है दोनों तरफ में स्पीकर्स। ये है iPad को स्लीप एंड वेक करने का बटन और दो माइक्रोफोन। नीचे की तरफ है दो स्पीकर्स और USB-C कनेक्टर्स। पीछे है नीचे की साइड स्मार्ट कनेक्टर, जो कि कीबोर्ड को कनेक्ट करने में काम में आएंगे, जो हम इसी वीडियो में बाद में देखते हैं। ऊपर है कैमरास। ये कैमरास एक्चुअली 12 मेगापिक्सल का है, जो 12 मेगापिक्सल वाइड एंगल का सपोर्ट देता है और 10 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड का सपोर्ट देता है। साथ में है माइक्रोफोन और ट्रू टोन LED फ्लैश। अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो ये है 11 इंच का लिक्विड रेटिना डिस्प्ले। इसमें फ्रंट कैमरा है 7 मेगापिक्सल का, जिसमें पोर्ट्रेट मोड विद पोर्ट्रेट लाइटनिंग इफेक्ट्स अवेलेबल है। तो अब iPad Pro से आपको सेल्फीज क्लिक करने का एक्सपीरियंस टोटली चेंज हो जाएगा, क्योंकि अब आप iPad से भी पोर्ट्रेट मोड में सेल्फीज क्लिक कर सकते हैं। अगर प्रोसेसर की बात करते हैं तो ये iPad में है A12Z बायोनिक चिप विद 64 बिट आर्किटेक्चर, जो अच्छी खासी हाई रेजोल्यूशन गेमिंग या फिर एडिटिंग को काफ़ी स्मूथ बना देगा। तो परफॉर्मेंस में आपको बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि iPad के लिए एप्पल का कहना है, इट्स लाइक अ कंप्यूटर अनलाइक एनी कंप्यूटर। और स्पेशली iPad Pro के लिए कहना है कि योर नेक्स्ट कंप्यूटर इज़ नॉट अ कंप्यूटर। इसलिए हम देखते हैं हमारा दूसरा प्रोडक्ट, एप्पल iPad मैजिक कीबोर्ड। तो ये है 11 इंच iPad Pro को सपोर्ट करने वाला मैजिक कीबोर्ड, जिसका प्राइस है 27,900 इंडियन रुपीज। और जैसे कि यहाँ लिखा है, ये iPad Pro 11 इंच फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन दोनों को सपोर्ट करता है। तो आपके पास पुराना वाला 11 इंच iPad Pro होगा तो उसमें भी ये सपोर्ट करेगा। जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। और ये रहा हमारा मैजिक कीबोर्ड। इसको ओपन कर लेते हैं। कुछ डॉक्यूमेंटेशंस
एंड ये रहा हमारा कीबोर्ड। एक बार इसको आईपैड के साथ अटैच कर लेते हैं। सो ये स्मार्ट कनेक्टर्स आईपैड के और ये स्मार्ट कनेक्टर्स कीबोर्ड के। तो हमने आईपैड को कीबोर्ड से अटैच कर लिया है और वो कुछ इस तरह का दिखेगा, सेम लाइक लैपटॉप, एक पोर्टेबल डिवाइस। ओके, सो इसमें दी गया बैकलिट एलईडी कीज के साथ सिजर मैकेनिज्म वाला कीबोर्ड दिया गया है। सो आपका टाइपिंग करने का एक्सपीरियंस टोटली सेम रहने वाला है, मैक के जैसा ही रहने वाला है। एक्सपीरियंस आपका जरा भी चेंज नहीं होने वाला है। और साथ में ही है बिल्ट इन ट्रैक पैड। सो आप सब जानते ही होंगे कि iPad OS 13 के साथ iPad में अब ट्रैक पैड का सपोर्ट दे दिया गया है। तो मैजिक कीबोर्ड के ये इनबिल्ट ट्रैक पैड के साथ आपका ट्रैक पैड यूज करने का एक्सपीरियंस पूरा का पूरा चेंज हो जाने वाला है। आपको कोई भी एक्स्ट्रा एक्सेसरीज ऐड करने की जरूरत नहीं है आपके iPad में ट्रैक पैड यूज करने की। जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, अगर हम ट्रैक पैड से कहीं पर भी कोई भी एप्लीकेशन पर फोकस कर रहे हैं तो वो जस्ट एक पॉप हो जाता है। तो इसी तरह सिंपल हम ट्रैक पैड को यूज कर सकते हैं। और इसके एडजस्टेबल एंगल की डिजाइन की वजह से आप अपने कंफर्टेबल एंगल में काम कर सकते हैं। कोई भी एंगल में आप जैसे चाहो वैसे उसे सेट करके काम कर सकते हैं, सेम लाइक अ कंप्यूटर, सेम लाइक अ लैपटॉप। और ये कीबोर्ड में एक USB-C पोर्ट भी दिया गया है, जिससे भी अगर आप चाहो तो कीबोर्ड के साथ ही साथ अपने iPad को भी चार्ज कर सकते हो। और अगर आप इसे बंद करते हैं तो ये बन जाता है एक प्रोटेक्टिव केस, जो आपके iPad को फ्रंट एंड बैक दोनों भी तरफ से प्रोटेक्ट करेगा। जैसे कि आप आसानी से iPad को ट्रैवलिंग के दौरान यूज कर सकते हैं मैजिक कीबोर्ड के साथ। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है या कोई सजेशन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स का यूज कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।